सिद्धार्थ, you have to give these sticks to those two people जिनको आपको लगता है हमेशा सपोर्ट की जरूरत होती है। पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि मैं स्टाफ से बात करने के बॉस से। ये पीछे तालियां मार रहे हैं ना एक दूसरे के। बैठ मेरा मैं बन जाऊंगा डैड तेरा होगा रे गुंडा गंडा तू कर देंगे पछा रेड तेरा और रुतबा देख तू यार का खड़का सुन ले हथियार का यारों में बस